हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टेक्निकल सागर यूट्यूब चैनल और आज मैं आपको सिखाऊंगा कि सोल्डरिंग कैसे की जाती है। और आप पूछेंगे कि हम क्यों सीखें इसे। देखिए, कई बार क्या होता है, आपके इलेक्ट्रॉनिक सर्किट्स होते हैं, कहीं भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट हो सकते हैं। हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन में कोई तार छूट गया हो, माइक का तार छूट गया हो, या कहीं पे भी आपके इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में अगर तार छूट जाए तो आप घर में खुद से ही कैसे सोल्डरिंग कर सकते हैं। आप बाज़ार जाने में तो टाइम लगता है, या रिपेयर कराने ले आएंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। और मेरा ये मानना है कि कहीं भी कोई भी चीज़ अगर सीखने को मिले तो सीख लेनी चाहिए। हुनर कभी ख़राब नहीं जाता। ठीक है, तो क्या पता कभी आपको इसकी ज़रूरत पड़ जाए। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको ये आज सिखा दूं और इसके बेसिक्स बता दूं कि कैसे सोल्डरिंग की जाती है और क्या चीज़ें ध्यान में रखने की ज़रूरत है। सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हमें क्या क्या सामान चाहिए उसके लिए। सबसे पहली चीज़ आपको चाहिए सोल्डरिंग आयरन। ये बहुत ही बेसिक्स और सस्ती वाली सोल्डरिंग आयरन है। ये 100 रुपये के लगभग आपको मिल जाएगी। ये तार आप बिजली से कनेक्ट करके चला सकते हैं। बैटरी से नहीं चलती है, बैटरी वाली शायद आती होंगी, मुझे नहीं पता। लेकिन ये एसी करंट से चलती है, अल्टरनेटिव करंट से चलती है। मेन लाइन में डायरेक्ट आप लगा के इसको चला सकते हैं। तो होता क्या है, जैसे आप इसको करंट से लगाएंगे और ऑन करेंगे तो जैसे प्रेस गर्म होती है, आयरन गर्म होती है, ऐसे ही ये गर्म होती है। ठीक है, तो बड़ी ही सावधानी से आपको इसे यूज़ करना है। आप कहीं पे हाथ वाथ में लगा लेंगे तो आपका हाथ जल सकता है, आपको चोट लग सकती है बहुत ज़्यादा। दूसरी चीज़ आपको चाहिए वो ये वायर चाहिए, सोल्डरिंग वायर चाहिए। यही पिघल कर लगता है सर्किट्स में। ठीक है, तो ये चाहिए आपको। अब ये दो तरीके के आते हैं। एक आता है जिसमें फ्लक्स पहले से होता है, और एक आता है सिर्फ मेटल, कुछ नहीं होता, पेस्ट वगैरह नहीं होता है जिसमें। तो ये नॉर्मल वाला है, इसमें कोई फ्लक्स वगैरह यूज़ नहीं हुआ है। अब आप मुझसे पूछेंगे फ्लक्स क्या होता है। ठीक है, उसको भी समझाएंगे। देखिए, ये जो फ्लक्स है ये पेस्ट है, सोल्डरिंग पेस्ट इसे बोलते हैं। अब ये क्या काम करता है, देखिए जो ये सोल्डरिंग का ये वायर है, ये जब मेल्ट हो जाता है तो ये कॉपर पे या दूसरे मेटल्स पर अच्छे से चिपक जाता है। लेकिन आपको पता है कि जो मेटल्स होते हैं वो रिएक्ट करते हैं, और जैसे आप लोहे को बाहर छत पे या कहीं पे पानी में छोड़ दें तो उसमें जंक लग जाता है। ऐसे ही ज़्यादातर जो मेटल होते हैं उनमें उनके तरीके का जंक ऊपर लग जाता है जो आप देख नहीं पाते हैं। तो उन जंक से जो करंट अच्छे से पास नहीं हो पाता है, तो उनके जंक को हटाने के लिए और ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए ये पेस्ट यूज़ होता है। तो अगर आप ऐसी मोटी जगह पर कहीं कर रहे हैं तो आप उसको ऐसी ब्लेड से छील सकते हैं। लेकिन मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप सोल्डरिंग करने से पहले या तो तार में या जहाँ आप सोल्डरिंग कर रहे हैं वहाँ हल्का सा पेस्ट लगा लें। ठीक है, तो अभी हम सोल्डरिंग करेंगे। सबसे पहले हम इसको ऑन कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं लाइट जल गई, और यहाँ पर मेरे पास एक मोटर है, डीसी मोटर है। ठीक है, और इस डीसी मोटर में हम तार कनेक्ट करेंगे। देख सकते हैं आप, अगर आप देख सकते हैं यहाँ दो पॉइंट हैं। ठीक है, एक दो, इन दोनों पॉइंट में देखिए तार नहीं लग रहा है, छुटा हुआ है। तो इसमें तार कैसे लगाएंगे आप, तो मैं सोल्डरिंग करके यहाँ पर दोनों जगह पर वायर लगाऊंगा ताकि आपको डेमो मिल सके कि कैसे आप सोल्डरिंग कर सकते हैं। अगर आप सोल्डरिंग शुरुआत कर रहे हैं तो पहले काफ़ी ऐसी मोटी जगह पर ही करें, छोटे बहुत पतले सर्किट्स में ना करें। मोटी मोटी जगह पर ही तार सोल्डर करके आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जब आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी तो आप मोबाइल फ़ोन के बोर्ड पर देखिए, ये जो मोबाइल फ़ोन का ये बोर्ड है, यहाँ पर जो छोटे छोटे आपको पॉइंट्स दिख रहे हैं, आप यहाँ पर भी बड़ी आसानी से सोल्डरिंग कर पाएंगे अगर आप एक बार आपको प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी। तो शुरुआत आप मोटे मोटे पॉइंट से कर सकते हैं, जैसे कि ये है। चलिए, इसको आयरन को गर्म होने में लगभग 2 से 3 मिनट लगते हैं। अब डिपेंड करता है कौन सी आयरन है आपके पास। नॉर्मली 2 से 3 मिनट में ये गर्म हो जाती है। आप इस वायर टच करके देखिए, अभी गर्म नहीं हुई है, तो जब गर्म हो जाएगी तो ये तुरंत मेल्ट हो जाता है वायर। तो अभी हम क्या करेंगे, इस वायर को लेंगे और इस फ्लक्स के अंदर डालेंगे ताकि थोड़ा सा इसमें ये लग जाए। उसके बाद इसको ऐसे करके आप थोड़ा फैला दीजिए, और ये फ्लक्स को लेके आप थोड़ा सा इन पॉइंट्स पर भी लगा सकते हैं। ठीक है, ताकि इनकी जो ऑक्सीडेशन है वो सब खत्म हो जाए। वैसे ज़्यादातर मैंने ये छील लिया है मोटे पॉइंट से ही, यहाँ पर ऐसे ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। और बॉन्ड जो चिपकेगा ये काफ़ी अच्छा चिपकेगा। ठीक है, छोटे पतले पतले पॉइंट्स में आप जहाँ छील नहीं सकते, बहुत ही डेलिकेट पार्ट्स होते हैं, छोटे छोटे पार्ट्स होते हैं, वहाँ पर आपको फ्लक्स का इस्तेमाल करना होता है। और आप वायर भी खरीद सकते हैं जिसमें अंदर फ्लक्स ऑलरेडी आता है। ठीक है, तो रफली मैं आपको बता देता हूँ कैसे सोल्डरिंग करनी है। तो जब तक ये गर्म हो रही है, हम अपना एक वायर ले लेते हैं जो हमें सोल्डरिंग करना है। तो इसको किसी भी तरह अटका देते हैं थोड़ा सा। ठीक है, जैसे मान लीजिए इसको मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ऐसे अटका दिया। ठीक है, बहुत ही बिगिनर्स वाली चीज़ बता रहा हूँ मैं आपको ताकि आपको थोड़ा सा आसानी हो।
तो अब मैं इसको थोड़ा सा और नीचे ले आता हूँ ताकि जूम हो जाए एक तरह से, और आप और अच्छे से देख पाएँ कि मैं कैसे सोल्डरिंग कर रहा हूँ। चलिए, तो ये गर्म हो चुका है, आई थिंक ये काफ़ी गर्म हो चुका है। हाँ देखिए मेल्ट हो रहा है, और इसके धुएं से आप थोड़ा दूर रहें, पॉइजनस धुआं होता है, आपको नुकसान पहुंचा सकता है। तो एग्जॉस्ट फैन चला लें और बड़ी ही ध्यान से इसको मेल्ट करें, और मेल्ट करके इसके ऊपर आप इसे लगाएं और इसको कवर करें। तार आपको कवर करना है, ठीक है। आप इसको थोड़ा सा वायर को ज़्यादा ले सकते हो, और इसको यहाँ पर आपको बस चिपकाना है। जैसे ही आप इसे मेल्ट, बड़ी सावधानी से करना है, ठीक है। आप बिगिनिंग में कर रहे हैं, शुरुआत में, तो आप मोटे सोल्डर लगा सकते हैं। देखिए मैंने सोल्डर लगा दिया। अब ऐसे ही आप दूसरे तार पे भी कर सकते हैं। दूसरे तार को लाइए, जस्ट यहाँ पर रखिए, रख दिया। अब इसको आप मेल्ट कीजिए, लग गया। अब इसको आप सूखने दीजिए, मतलब थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, ठीक है। अब इस सोल्डरिंग को आप यहाँ साइड रख दिया। आयरन को बहुत दूर रखिए, जला मत लेना आपने, आपको बस ये थोड़ा सा ध्यान रखना आपकी जला ना लेना, क्योंकि काफ़ी रिस्की काम भी होता है। तो सोल्डरिंग आयरन को अलग रखें, और अगर आप टांका नहीं लगाना है, कोई भी सोल्डरिंग नहीं करनी है, तो बेटर है कि इसे बंद कर दें, ठीक है। इसको थोड़ा सूखने दें आप, और सूखने के बाद हम देखेंगे कि ये कैसा हो जाता है। तो इसमें फूंक मार लेते हैं थोड़ी सी। अब इसको चेक करने के लिए ये स्ट्रांग है कि नहीं, ज़रा इससे उठा के देखते हैं हम इस मोटर को। काफ़ी वज़न है इसका, आप देख सकते हैं पूरी मोटर आराम से उठ रही है। हमारे जो सोल्डरिंग वायर हैं काफ़ी मजबूती से चिपक गए हैं। अब ये चेक करने के लिए कि कनेक्शन ठीक हुए हैं कि नहीं, इस मोटर को हम चला के देखेंगे। उसके लिए चाहिए हमें एक बैटरी, 9 वोल्ट बैटरी, और इसके वायर्स को हम बैटरी से कनेक्ट करेंगे और देखेंगे कि हमारी मोटर चल रही है या नहीं। इससे ये पता चल जाएगा कि हमने सोल्डरिंग ठीक की है, कनेक्शन ठीक किए हैं या नहीं। आप देख सकते हैं मोटर चल रही है, ठीक है, मतलब हमारे कनेक्शन अच्छे हुए हैं। आई होप आपको पता चल गया होगा कि सोल्डरिंग कैसे की जाती है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो आप अपने दोस्तों में शेयर कर सकते हैं इसको। इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसी हार्डवेयर से रिलेटेड वीडियोस, टेक वीडियोस, हैकिंग वीडियोस और भी बहुत सारी चीज़ें आपको मिलती रहें। अगर आप नए हैं इस चैनल पे तो मेरे वीडियो और भी देख सकते हैं आप, बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में। गुड बाय।